आज मुझे कपड़ा धोना है। यहाँ वॉशिंग मशीन में हमने कपड़ा रखे है। चलो यार पानी लेते हैं, इसमें टैंक सबसे जोड़ते हैं। यार पानी पहुँचाना बहुत ही मुश्किल काम है। अरे ये तो पानी बाहर निकल रहा है। चलो चलो इसको जल्दी से जो है ना वॉशिंग मशीन के पाइप में जो है ना डालते हैं। अरे यार इसको नीचे लगो यार, यहाँ लगा और ये यहाँ लग गया और मुझे पानी मिल गया, कपड़ा धो लिए हम। अरे ये क्या, तभी देखे कि अंकल के रूम में आग लग गई। इस अंकल को पानी की जरूरत है। आ जाओ आ जाओ, इस अंकल के जो है ना आग बुझाते हैं, मतलब इसके घर में लगे हुए आग को बुझाते हैं। यहाँ हमने पानी के पाइप को यहाँ से जोड़ दिया। यार जल्दी घुमाओ इसको, ये ऊपर गया, इसको फिर यहाँ से घुमाओ और इस अंकल के घर में पानी पहुँच गया और आग